नमस्कार दोस्तों, मैं राजू यादव। देखिए इस जुलूस को आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके का जुलूस चल रहा है इस समय। ये देखिए, ये जुलूस है जो कि रेलवे के निजीकरण के लिए जुलूस चल रहा है, जिसमें हजारों की तादाद में लोग आप देख रहे होंगे, जिसके लिए हजारों की तादाद में लोग इस निजीकरण के विरोध में आज आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। ये प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र है, जिसके अंदर ये जुलूस निकाला जा रहा है, जिसके अंदर हजारों की तादाद में लोग आपके सामने नजर आ रहे होंगे। आप देखिए इसको, ये जुलूस आपके सामने, ये नरेंद्र मोदी जी का, नरेंद्र मोदी जी का संसदीय क्षेत्र, महिलाएं हैं, महिलाएं देख लीजिए इसके अंदर, ये आप देखिए इसके अंदर, ये दिखाना चाह रहे हैं, ये दिखाना चाह रहे हैं, सब लोग बताना चाह रहे हैं नरेंद्र मोदी जी को कि नरेंद्र मोदी जी आप जागे, इस संसदीय क्षेत्र के आप सांसद हैं और आप सांसद होने के बावजूद आप सुन नहीं रहे हैं, लोगों की आवाजें नहीं पहुंच रही हैं आपके पास में। आप देखिए इस हुजूम को, अगर आप देख सकते हैं तो देखिए कितनी भीड़ इस हुजूम में दौड़ी हुई है, कितने लोग इस जुलूस में शामिल हैं। आप देखिए इसमें, अगर आपको नजर आए तो आप देखिए इसके अंदर कितना बड़ा हुजूम इस जुलूस के अंदर चल रहा है। हम सभी लोगों का ये माननीय नरेंद्र मोदी जी से अनुरोध है कि इन लोगों की आवाज सुने। ये उनका संसदीय क्षेत्र है जिसमें कि वो इसको सुन नहीं रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी को सुनना चाहिए इस चीज को। रेल मंत्री होश में, रेल मंत्री होश में, रेल मंत्री हाय है। इतनी भीड़ है दोस्तों, आप देखकर हैरान हो जाएंगे इस जुलूस को, लेकिन हम देख रहे हैं न रेल मंत्री के और न ही प्रधानमंत्री के, दोनों के कान पर कोई जू नहीं रेंग रही है। यहाँ के इतने लोगों को बेघर करने की तैयारी हो रही है, जिसको देखिए आपको समझ में आएगा कि इस समय कितना भीड़ है। बंद करो, बंद करो, बंद करो, हिटलरशाही बंद करो, बंद करो, बंद करो, हिटलरशाही बंद करो, निर्मीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो, निर्मीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो, निजीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो, निजीकरण बंद करो, पूंजीवाद बंद करो, पूंजीवाद बंद करो, बंद करो, बंद करो। मजदूर एकता जिंदाबाद, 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 मजदूर एकता जिंदाबाद, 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 कर्मचारी एकता जिंदाबाद, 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 कर्मचारी एकता जिंदाबाद, यादव जिंदाबाद, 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 भारत माता की जय। निजीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो, निजीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो, निजीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो, निजीकरण बंद करो, निजीकरण हाय हाय, निजीकरण हाय हाय, निजीकरण हाय हाय, निजीकरण हाय हाय, निजीकरण हाय हाय। दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे ये आवाज प्रधानमंत्री तक पहुंचनी चाहिए। दोस्तों मेरी आपसे यही अनुरोध है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इन लोगों की आवाज संसद में जिस तरीके से माननीय सोनिया गांधी जी ने उठाया है, उसी तरीके से हमारे यहाँ के सांसद भी इस मुद्दे को संसद में उठाएं और अपने निजीकरण को वापस लें। धन्यवाद दोस्तों। जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।